Tonight I am not going to mince my words because what is happening in my state of Uttar Pradesh is deeply, deeply distressing. The police of this state doesn't really top the charts in crime control, efficiency, effectiveness or any other quality that is needed in a police force. But still, open bigotry, harassment and assault, intimidation, all because a Hindu girl spent some time with a Muslim man in this state. Absolutely appalling the way UP police has dealt with this case. I wonder, were these two youngsters smuggling drugs? Were they killing people? Were they rioting? Were they plotting a terror attack on India's soil? No. They were two friends spending some time together, a Hindu and a Muslim. And that, ladies and gentlemen, seems is not acceptable to our law enforcement, to our law protectors, to the Uttar Pradesh police. You don't believe me? Take a look at this report. जो लेडी कॉन्स्टेबल थी उसने मेरा हाथ पकड़ा, मैंने उससे कुछ बोलने की कोशिश करी कि ऐसा कुछ भी नहीं था, उसने नहीं सुनी और वो फिर गाड़ी में लेके चली गई। जिस गाड़ी में मुझे बिठाया था उन्होंने बहुत बदतमीजी से बोला, मेरी कुछ भी नहीं सुनी थी। This is the state of law and order in Uttar Pradesh. While the video that went viral created outrage across the nation a day earlier, here is the video that shows what happened first. The man in the video is pleading with the goons to let him go, while the policeman in the frame did nothing to stop the goons. सभी वीडियोस का हम वन बाय वन अभी उसको एनालाइज कर रहे हैं, उसकी जांच कर रहे हैं और उसमें जो भी जहां भी रिस्पांसिबल देखेगा उसके हिसाब से उस सत्यापित करेंगे। In a sham move, four policemen have been suspended, but those who attacked the couple first roam free. हम बजरंग दल समाज का काम करता है और समाज हमको अगर इस प्रकार के विषय में अगर समाज बुलाता है तो हमारा दायित्व बनता है क्योंकि हम समाज का काम करने वाले लोग हैं। But in a case where netas often give a legitimate platform to theories like love jihad, can the police be expected to act any better? Will such bigot cops ever be sacked and taught a lesson? Let's debate. It's a good evening to our panelists. Ghanshyam Tiwari, spokesperson for the Samajwadi Party, KK Gautam, former DSP of Noida, Piyush Pant, senior journalist, Saira Shah Haleem, social activist, will be with us shortly, Rajeshwar Kumar, RSS supporter with us, and Rakesh Tripathi, spokesperson of the BJP, will be with me shortly. But let me go across to Mr. Piyush Pant and ask him this question. Mr. Pant, what seems to be happening in Uttar Pradesh? Every day, every now and then, we hear these stories of the anti-Romeo squads, of couples getting attacked. And in most cases, the police seems to be involved. You see, there seems to be, it seems that there is no law and order in Uttar Pradesh, because earlier we used to talk about a jungle Raj in Uttar Pradesh when the Samajwadi Party government was there. But to me, it appears that even in under this, the present government, the law and order situation in UP has gone from bad to worse. You know, there is no such thing as law and order. Every such kind of crime is being committed. The police is just, you will find police a witness to all these crimes. They are supposed to protect the citizens, but they, you see the viral, you see the video which was circulating in the social media of the police constable hitting the girl, the medical girl. You know, it shows that how much politicization of the police force has become in Uttar Pradesh, because the police, which is supposed to protect the citizen, is taking sides and is behaving as if they are the fringe element of the Hindu organizations. So you see to what extent we have reached in Uttar Pradesh, because I think it is getting from bad to worse in Uttar Pradesh. Even I mean what they are trying to show is that they are controlling the law and order situation in Uttar Pradesh by just showing that fake encounters are taking place. And where the actual crime, the petty crimes are
taking place every day. Petty crimes are there is an increase in the petty crimes in Uttar Pradesh. There are lootings, there are rape cases are there, are increasing day by day, and there are even you know murders are taking place, but they are showing that we have done so much encounters. So yes. I think they are, and this particular everything is being done in the name of law and order, while they are subjecting, you know, a particular community to the atrocities and the threat. Is this law and order? How is this law and order? And what kind of bigoted police is really allowed to have any kind of control in Uttar Pradesh? Mr. Rajeshwar Kumar, what is your view? What is happening here? How is it that the police is hitting out on people because they have a problem with a Hindu girl and a Muslim boy sitting together? नहीं देखिए समस्या हेलो जी बोलिए हेलो मेरा मानना है कि ये समस्या जो है हिंदू गर्ल और मुस्लिम बॉय का नहीं है. ये समस्या है कि अगर कोई बालिग है और दोनों अपनी स्वेच्छा से प्रेम मोहब्बत करना चाहते हैं या अपने आगे के जीवन को आगे बढ़ाना चाहते हैं तो उस पर हमारे सभ्य समाज की किसी भी दुनिया के किसी भी सभ्य समाज की कोई आपत्ति नहीं होनी चाहिए. लेकिन दिक्कत तब होती है कि जब उसका राजनीतिकरण शुरू हो जाता है, जब हिंदू बनाम मुस्लिम होने लगता है. नहीं, आप शायद मेरा सवाल समझे नहीं. मैं वापस से अपना सवाल पूछ रहा हूँ राजेश्वर कुमार जी. ये पॉलिटिक्स की बात ही नहीं है. मैं पॉलिटिक्स की बात नहीं कर रही हूँ. मुझे पॉलिटिक्स में बिल्कुल इंटरेस्ट नहीं है. मुझे लोगों में और उनकी प्रॉब्लम्स में इंटरेस्ट है. मेरी प्रॉब्लम आज ये है कि एक राज्य की पुलिस ने ऐसी घटिया हरकत की है. धर्म के नाम पे लड़की को पीटा. जो गुंडे उस लड़के को पीटने आए थे उनको रोका नहीं, उसको बचाया नहीं, खड़े रहे वहां पे, फिर लड़की को लेके गए गाड़ी में, उस लड़की को पीटा और उसको क्या बोल रहे हैं आपको भी पता है उस वीडियो में. शर्म नहीं आती? तुम्हें कोई हिंदू मिला नहीं, मुस्लिम लड़के से क्यों दोस्ती करी, कोई और मिला नहीं. ये किस तरह की पुलिस है उत्तर प्रदेश की? ये कैसे कि लोगों को मंजूर हो सकता है? ये कोई भी कानून इसमें काम करेगा अपना, और दुनिया की कोई भी पुलिस तंत्र क्यों ना हो, भारत के किसी भी राज्य की कोई भी पुलिस तंत्र क्यों ना हो, अगर इस तरह की हरकतें करती है उसका काम है समाज में एक संतुलन बनाना, समाज में सौहार्द बनाना. और अगर वह इस तरह की हरकतें करती है तो उसके लिए कानून काम करेगा और किया भी है. अभी दो कांस्टेबल हेलो जी जहां तक मेरी जानकारी है कि दो कांस्टेबल और एक हेड कांस्टेबल के साथ साथ एक होमगार्ड के जवान को निलंबित किया जा चुका है. तो निलंबन के बाद मैं समझता हूँ कि कानून ने अपना काम किया है. क्या ये कानून का काम है? बस इतना नहीं, कानून अपना काम पहले ही फेल हो चुके हैं वो काम करने में जब उन्होंने ये घटिया हरकत करी. घनश्याम तिवारी, इज मेयर सस्पेंशन ऑफ दीस फोर पीपल इनफ? हाउ मेनी केसेस हैव वी सीन इन उत्तर प्रदेश इन द लास्ट वन एंड हाफ ईयर वेयर पीपल हैव बीन सस्पेंडेड एंड दैट्स दैट. भूल जाते हैं वो जो लोग जिनका नाम है एफआईआर में, उनको अरेस्ट भी नहीं किया गया है, खुला घूम रहे हैं वो गुंडे. और ये पुलिस वालों को दो दिन के लिए पुलिस लाइन भेज दिया जाएगा, आफ्टर दैट एवरीथिंग विल बी नॉर्मल. यस घनश्याम, मैं तानवी, मैं इस लड़की का फर्स्ट हैंड अकाउंट आपको सुनाना चाहता हूँ जो कि बहुत ही भयावह है. ये एक मेडिकल की छात्रा जो अपने किसी साथी के साथ एक रूम में पढ़ रही थी, अचानक से कुछ लोग आ जाते हैं जिन्हें मैं गुंडा कहूंगा. ये उस दोनों को बाहर निकालते हैं, लड़की को अंदर रखते हैं, लड़के को बाहर निकालते हैं, एक एक को पीटना शुरू करते हैं, लड़की को डांटना शुरू करते हैं, उनके माँ बाप को फोन करते हैं, पुलिस को बुलाते हैं, पुलिस आती है, इनको गाड़ी में बिठाती है, लड़की के साथ गाली गलौज करती है, उसको उसकी पिटाई करती है. ये लड़की जब थाने जाती है तो इसको कहते हैं कि देखो तुमने कुछ गलत नहीं किया. ये कोई और लेडी आती है जिसका नाम अभी तक नहीं आया है सामने, जो इसको कहती है तुम उस लड़के के ऊपर बलात्कार का चार्ज लगा दो, हम तुम्हें छोड़ देंगे. फिर इसकी माँ को बुलाया जाता है, लड़की की माताजी आती हैं, उनसे भी यही कहा जाता है कि आप लड़के के ऊपर चार्ज लगा दीजिए, हम इसे छोड़ देंगे. ये किस तरह का माफिया गुंडा राज उत्तर प्रदेश में पनप रहा है, ये इसकी एक झलक है. जहां पर पुलिस एक बेगुनाह को कह रही है दूसरे बेगुनाह से कि तुम इसके ऊपर बलात्कार का चार्ज लगाओ, उसकी सजा क्या है कि वो एक हिंदू लड़का, एक हिंदू लड़की एक मुस्लिम लड़के के साथ पढ़ रही थी. ऐसे जगह पर उत्तर प्रदेश और बिहार में जहां पर दो में से तीन लड़कियां 12th पास नहीं कर पाती, वहां कोई मेडिकल की छात्रा के साथ इस तरह बर्ताव करे? क्या भारतीय जनता पार्टी, VHP, बजरंग दल और हिंदू युवा वाहिनी और जो जो गुंडे सड़क पर हैं जो कि इस तरह का बर्ताव करना चाहते हैं, लिख के दे सकते हैं कि वो कभी किसी मुस्लिम डॉक्टर के पास नहीं जाएंगे, किसी कभी किसी मुस्लिम व्यक्ति से मदद नहीं लेंगे?
ये सिर्फ गुंडागर्दी है और ये इस गुंडागर्दी की परमिशन इनको हाईएस्ट लेवल में मिलती है। आज भी जिन चार लोगों का नाम सामने आया है, ये वीडियो इन्होंने खुद लीक किया था, क्योंकि इन लोगों ने खुद लीक किया था। इतनी इनकी धृष्टता है कि ये वीडियो खुद शूट करते हैं, उसे लीक करते हैं, और जब ये वायरल होता है तब इनको पुलिस हटाती है। पुलिस शुरू से अंत तक जानती थी, लेकिन जब हर जगह पर उनकी बेइज्जती होने लगी तब पुलिस इन्हें हटाती है। ये पुलिस की निर्लज्जता दिखाता है, ये दिखाता है कि पुलिस सुधरने वाली नहीं है। इसी मेरठ में पुलिस मीडिया को ले जाती है, उनको दिखाती है हम कैसे एनकाउंटर करते हैं, उसकी लाइव फुटेज कराती है। इसी मेरठ में एक पुलिस के सीनियर ऑफिसर हेलीकॉप्टर से फूल बरसाते हैं। ये उत्तर प्रदेश का माफिया राज पनप रहा है, जिसमें आपके पास पुलिस से कोई एक्सपेक्टेशन नहीं है। एवरी टाइम पुलिस हैज बीन कॉल्ड इनटू क्वेश्चन, इट हैज बीन सीन एज पार्ट ऑफ द क्राइम रादर देन पार्ट ऑफ द विक्टिम, एंड दिस इज अ बिजार सिचुएशन वेयर यू कैन नॉट ट्रस्ट पुलिस। इन गाजियाबाद सम टाइम बैक अ कपल वाज बीटन, अ मैन वाज ब्रूटली बीटन बिकॉज ही वाज गोइंग टू कोर्ट टू मैरी अ हिंदू वुमन एंड नो वन टुक एनी एक्शन। यू टेक केस आफ्टर केस। If this video was not leaked, there would be no action on these people. And it is their foolishness. And Ghanshyam, I think this video, like you are right there. Whoever leaked this video has not leaked it from the view of exposing what was happening. They have leaked it from the viewpoint of sending across a message to more people. Sending across a message to every young Muslim boy in Uttar Pradesh that if you dare to speak to a Hindu girl, if you dare to become friends with a girl who is not from your religion, then this is what is going to happen to you. This is what is going to happen to the girl. The girl will be shamed. She will be humiliated. She will be locked up in a room and then threatened and slapped and thrashed and abused. If any Hindu girl dares to talk to a Muslim boy, this is what will happen. Who's going to decide this? Kiski problem hai ye, Rajeshwar Kumar ji? Chahe wo dost ho ya dost se badhkar ho, या सिर्फ छात्र हो जो पढ़ाई कर रहे हो, ये प्रॉब्लम क्यों हो जाती है आप लोगों के लिए? इसके लिए जिस खाकी की आपने बात की पुलिस तंत्र की, वो पुलिस तंत्र भी समाज का हिस्सा है। जब तक समाज में पेट्रियार्कल मेंटालिटी रहेगी, पितृसत्तात्मक सोच रहेगी, तब तक इस तरह की समस्याएं होते रहेंगी। अभी घनश्याम जी कह रहे थे, उनके आका मुलायम जी ने कहा था कि लड़कों से तो ऐसी ऐसी छोटी छोटी गलतियां हो जाती हैं, बलात्कार की घटनाओं पर उन्होंने कहा था। मुलायम सिंह यादव जी देश के वरिष्ठ नेता हैं, और वो घनश्याम तिवारी जी किस नैतिकता के साथ अभी इस तरह के तर्क दे रहे हैं? सारी राजनीतिक पार्टियों को सोचने की जरूरत है, क्योंकि उस समाज में जब तक पेट्रियार्की बनी रहेगी तब तक इस तरह की मेंटालिटी देखने को मिलेगी, चाहे वो कोई वुमेन हो, कोई औरत हो या मर्द हो। ये पेट्रियार्कल माइंडसेट जो है, मेंटालिटी जो है, किसी में हो सकती है। तो घनश्याम जी को ये सोचना है, जब तक ये सोच करके हम आत्म मंथन नहीं करेंगे तब तक इन समस्याओं का निदान हम नहीं कर सकते। चाहे योगी जी हैं या अखिलेश जी हैं या मायावती जी हैं, no, कोई भी आ जाए, जब तक राजनीति राजेश्वर कुमार, बिकॉज इट बेनिफिट्स ऑल ऑफ यू, इट बेनिफिट्स ऑल ऑफ यू। छोटी छोटी गलतियां हो जाती हैं लड़कों से, उस तरह की जो सोच है, उस तरह के जो विचार हैं, चाहे वो किसी भी पार्टी में। जी, आई वांट टू रिबट, ये राजेश्वर कुमार, ये राजेश्वर कुमार जो प्रवचन दे रहे हैं, ये राजेश्वर कुमार जो प्रवचन दे रहे हैं, यदि ये इनकी बेटी के साथ हुआ होता तो ये प्रवचन दे रहे होते? एक एक वाक्य को उठा लिया, उसे रिपीट करके योगी आदित्यनाथ को खुली चिट देना चाहते हैं। योगी आदित्यनाथ केरल जाते हैं और कहते हैं लव जिहाद एक राष्ट्रीय इशू है, और केरल में जब बाढ़ आती है एक शब्द उनके मुंह से नहीं निकलता है। ये प्रोपेगेंडिस्ट हैं, इस तरह के लोग हर प्रोपेगेंडा को बढ़ावा देते हैं, और जब बात सामने आती है, इनकी पोल खुलने लगती है, तो टीवी पे आकर के प्रवचन देते हैं, पुराने वाक्य दोहराते हैं और अपनी अपनी सरकार को खुली चिट दे देते हैं। ये इस तरह की घटनाएं जब से इन्होंने एंटी रोमियो स्क्वाड बनाया तब से हुई। योगी आदित्यनाथ लव मुझे जिहाद दो, के पोस्टर दो चीजों से आज भी पोस्टर बॉय है, आज तक नरेंद्र मोदी दो चीजों से तो मुझे बहुत ज्यादा, ये लोग महिला विरोधी हैं। घनश्याम तिवारी, टू थिंग्स रियली अनॉय मी, टू थिंग्स रियली अपसेट मी। एक्चुअली दिस एंटी रोमियो स्क्वाड दैट मींस नथिंग एक्सेप्ट दैट इट गिव्स अ फ्री रन टू पीपल टू गो इनवेड समबडी एल्सस प्राइवेसी, बीट देम अप, थ्रैश देम, इंसल्ट देम, हरास देम, दैट्स ऑल, इट्स अ लाइसेंस टू डू दैट। एंड दिस लव जिहाद, which means nothing except that you can play your dirty communal politics. ये लव जिहाद बोल बोल कर आज ये हालत हो गई है कि पुलिस भी सोचने लगी है चलो हम भी दो हाथ घुमा देते हैं। I want to play out the two sequences which are essential to this specific story. It will show you the reality of Uttar Pradesh, its politicians, its leaders, and how things are really panning out. Few months ahead of elections, this is what is happening in Uttar Pradesh. Take a look.
हम कह दीजिए तलाश में थी इसकी, तो आज पकड़ा गया। शर्म नहीं आ रही तुम्हें जरा सी भी? पढ़ाई करा कर लवजे हाथ कर एक तो को मारेंगे हम और चुन चुन का मारेंगे अभी, ठीक है नी? यहाँ किसके घर में रह रही? तो मुल्ला ज्यादा पसंद आ रहा? तो तुझे इतने दिखाई दे रहे तो हिंदू के होते हुए, हिंदू के होते हुए मुल्ला का शर्म नहीं आ रही? यहाँ किसके घर में रह रही? You heard that? The first one where there is a cop, there are a bunch of goons who are beating this man up and very clearly saying, "Love jihad karoge? Abhi batate hai tumko." They go on abusing him as they thrash him. When finally the girl and the boy are taken away from these goons, then they start assaulting the girl in the van, all of them together. And they keep asking her that question, koi aur nahi mila tumhe? Muslim hi pasand aaya? Hindu ladke nahi mile tumhe? Mr. KK Gautam, good evening. Can you hear me? Ji, sun raha hu. Ji, Mr. Gautam, when did police start responding and acting on the basis of religion? Is this the job of the police? No, this is not acceptable at all. Police should not at all behave like this. They cannot interfere in the manner, religious manner, religious words. This is very bad. Or I think isme police ka jo role dikhai de raha hai, wo bahut kharab raha us waqt. Aisa nahi karna chahiye tha. Wo koi judge nahi hai. अगर कोई अपराध हुआ भी है तो उन्हें गिरफ्तार करके थाने ले जाना चाहिए, बजाय इसके एक रास्ते में मारपीट करना, एब्यूजिव लैंग्वेज इस्तेमाल करना या कोई रिलीजियस बातें करना, दिस इज़ वेरी बैड, ऐसा नहीं होना चाहिए था। और इसमें इनके तो जो ज़रूरी एक्शन है मेरे ख्याल से हो गया है या हो रहा है, लेकिन इस तरह का मैसेज एक डायरेक्टर जनरल यूपी पुलिस की तरफ से सभी जिलों में जाना चाहिए कि इस तरह की घटनाओं पर किस तरह रिएक्ट करना है। अगर कहीं कोई लड़का या लड़की मुस्लिम हिंदू एक साथ पाए भी जाते हैं तो जांच का विषय है कि वो क्यों हैं, अगर वो पढ़ रहे हैं या वो मिलने आए हैं या कोई ऐसी बात है जिसमें कोई आपत्ति नहीं है तो क्यों तकलीफ़ है, कोई तकलीफ़ की बात नहीं है। हाँ, अगर उनमें कोई गलत बात है, गलत रिश्ता पैदा हो रहा है, क्या कोई व्यभिचार की बात है, तो भी कानून के मुताबिक कार्रवाई होना चाहिए। कानून से ऊपर उठ के कोई कार्रवाई एक्सेप्टेबल नहीं है। बट मिस्टर गौतम, द फैक्ट ऑफ द मैटर हियर इज, सभी रहते हैं मिस्टर गौतम, द फैक्ट ऑफ द मैटर इज ऑल दोस पीपल हु आर देयर इन द वीडियो, मेनी ऑफ देम हैव बीन नेम्ड इन द एफआईआर, दे हैव नॉट बीन अरेस्टेड, दे हैव नॉट बीन अरेस्टेड, दोस गून्स हु आर एक्चुअली अटैकिंग दिस कपल, दे हैव नॉट बीन अरेस्टेड, दिस कपल वॉज टेकन अवे, नॉट दोस गून्स जिन्होंने मारपीट करी उनको तो अभी तक नहीं पकड़ा गया है, उनका नाम है एफआईआर में। सेकेंडली, now do you think suspension is enough in this case? What usually happens when we are told suspension pending inquiry? There's an inquiry report which is submitted, they are reprimanded, they go back to their duty, that's about it. How will we ever set an example, Mr. Gautam? No, suspension and line hajri and departmental action, termination of the services, these are also the punishments. Whatever the officer in charge of this district find the mistake, according to them they will punish. I think there is no doubt that they will not be punished. But the I haven't seen any punishments in the FIR. I haven't seen. They should also be booked. They should be arrested earliest.
Why should they be? It works for the political establishment. It works for everybody who wants this narrative to be built that innocent little Hindu girls are being trapped by Muslim men. And this is what was happening here. And look what we did. We did such an awesome job of saving this girl while we were beating her up. We saved her from things that were worse than that, which is studying with another classmate. And we gave her back to her family. The girl was so scared. She didn't want to talk about it any further. She just wanted to get done with this entire story. That is the impact every single incident has. Not only on those who go through it, but those around them who are seeing this video, who are hearing the stories, who are watching this happen. Kancham, I see your hand, but I just want to check if I have Rakesh Tripathi of the BJP on the phone line. Do we have him? Okay, Mr. Tripathi, good evening to you. Mr. Tripathi, when will these police men and women be sacked? When will you book them for breaking the law, for taking law in their own hands and thrashing somebody who was not a threat to them or to the country? तभी मैं पिछले 10 मिनट से इस डिबेट को सुन रहा हूं और घनश्याम तिवारी को मैंने ये कहते हुए भी सुना है कि उत्तर प्रदेश पुलिस इनको क्लीन चिट दे रही है. मैं स्पष्ट कर दूं कि किसी को क्लीन चिट नहीं दी गई है. आइडेंटिफाई करके पीआरवी 561 जो गाड़ी थी जिसमें ये पुलिसकर्मी जो आपके वीडियो में टीवी चैनल पर दिखाई पड़ रहे हैं इनको तुरंत निलंबित किया गया है. हर हेड कांस्टेबल सालिक राम हो, कांस्टेबल नीतू सिंह, कांस्टेबल प्रियंका तीनों को निलंबित किया गया है और एक होमगार्ड सेंसर पाल राठी उसको बर्खास्तगी के लिए उसके लिए पत्र लिख दिया गया है. उसकी बर्खास्तगी की प्रक्रिया प्रारंभ की गई है. बाकियों को बर्खास्त कब करेंगे आप? नहीं बिल्कुल बाजार में डिपार्टमेंट नहीं कब किस चीज की इंक्वायरी? वीडियो नहीं देखा आपने? सुना नहीं है वीडियो में क्या हो रहा है? देश प्रक्रियाओं से चलेगा, कानून से चलेगा. प्रक्रियाएं तो ऐसे होती हैं खत्म, अगर आपकी इंटेंट हो तो. मिस्टर त्रिपाठी जी, आज मैं ये सारे आश्वासन, झूठे आश्वासन नहीं सुनने वाली हूँ. नहीं, प्रिंसिपल ऑफ नेचुरल जस्टिस में 24 आवर्स फॉर अ पुलिस इन्वेस्टिगेशन इज इनफ. Now tell me. 24 आवर्स में ना, 24 आवर्स में कभी भी किसी भी कसाब को भी हमने रंगे हाथों पकड़ा था मुंबई के मामले में, लेकिन लोगों को मारते हुए पूरा ट्रायल कंक्लूड किया है. इंडियन जुडिशरी सिस्टम में हम लॉ के हिसाब से चलेंगे. तो ट्रायल शुरू तो कीजिए, बुक कब करेंगे इनको? आप बुक तो कीजिए, एफआईआर तो दर्ज कीजिए. सस्पेंड करके क्या होगा? दो दिन में आपको लगता है कि मीडिया भूल जाएगी ये और उसके बाद इनको किसी और भेज दिया जाएगा, काम खत्म? नहीं बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं. मैं आपको बता दूं, देखिए सेक्शन 41 में सीआरपीसी बिलो 7 ईयर्स के मामलों में गिरफ्तारी नहीं होती है, ये आप भी जानती है. और ये मामला जो आप देख रही हैं आप अपनी आंखों के सामने, इस मामले में भी कोई भी अपराध ऐसा नहीं है जो 7 ईयर्स का हो. मारपीट का मामला है 323, 504, 506 सेक्शन इंडियन पेनल कोड, और इनमें बिलो 7 ईयर्स का मामला है. गिरफ्तारी अपरिहार्य नहीं होती, अनिवार्य नहीं होती है. बावजूद इसके मुकदमा पंजीकृत किया गया है, पुलिस इन्वेस्टिगेशन कर रही है और आवश्यक लगेगा तो निश्चित तौर पर गिरफ्तारी भी होगी. आप मुझे ये कैन यू गिव मी भावनाओं की बहकर के कानून नहीं चलता है. अच्छा, कानून भावनाओं में बहकर नहीं चलता है, ये चार लोग भूल गए वो बात. आप रिस्पॉन्सिबिलिटी लेंगे? ये लव जिहाद, लव जिहाद, लव जिहाद बोल बोल के आपने ये उनका इनका दिमाग ऐसे घुमा दिया है कि वो आज ऐसी हरकतें कर रहे हैं. तन्वीर, निवेदन के साथ दो लाइनें आपने कही थी, एक लव जिहाद, दूसरा एंटी रोमियो स्क्वाड के संदर्भ में. लव जिहाद शब्द भारतीय जनता पार्टी की उत्तर प्रदेश की सरकार ने पैदा किया, ऐसा नहीं है. केरला हाईकोर्ट के जजमेंट के शब्द के साथ में लव जिहाद शब्द उत्पन्न आया है. उसका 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 डिसीजन तो आपने सुप्रीम कोर्ट का सुन ही लिया होगा. उसका डिसीजन आपने सुप्रीम कोर्ट का सुन ही लिया होगा. तो केरला हाईकोर्ट पे ना जाए तो बेटर ही है. जहां तक उत्तर प्रदेश की बात है उस पे बात करते हैं. क्या है ये लव जिहाद? ये लव जिहाद का नतीजा दिख रहा है आपको कि जो लोग पुलिस में हैं, पुलिस फोर्स में हैं, वो भी ऐसे बिहेव कर रहे हैं आज? इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी लेंगे आप? बिल्कुल नहीं करना चाहिए. इसीलिए घनश्याम तिवारी जी से पूछिए कि अपने शासनकाल में इन्होंने भर्तियां ऐसे क्यों की हैं उत्तर प्रदेश में जाति के आधार पर? तो निकालिए ना, क्यों भर्तियां होती रही? तो निकालिए ना फिर इनको. घनश्याम तिवारी, घनश्याम तिवारी, ये भी आपकी. चलिए, योगी आदित्यनाथ जी को भी मैंने भर्ती किया है. ये भी आपकी गलती है. योगी आदित्यनाथ को हमने भर्ती किया है. कहिए, योगी आदित्यनाथ को निकालना चाहिए. जहाँ पर मुख्यमंत्री के ऊपर क्रिमिनल चार्जेस की बातें चल रही है, वो न्याय के साथ कैसे खड़े हो सकते हैं? इन्होंने केरल से लेकर के केरल, कर्नाटक, उत्तर प्रदेश, झारखंड, हर जगह इन्होंने लव जिहाद का जो जहर है समाज में बोया है और उसकी फसल काटना चाहते हैं अपने चुनावी बेनिफिट के लिए. मुख्यमंत्री को सार्वजनिक रूप में माफी मांगनी चाहिए कि ये समाज में जहर घोल रहे हैं और जो उनके ऊपर क्रिमिनल चार्जेस चल रहे हैं उसके ऊपर उनको सफाई देनी चाहिए. इस तरीके से गोलमोल बातें करने से नहीं होगा. पिछले साल से लेकर अब तक ये बताइए आपको उत्तर प्रदेश में कितने लव जिहाद के केसेस मिले, और नहीं मिले तो ये जहर घोलने की जिम्मेदारी किसकी है? One minute, gentlemen. One minute. I want to know from Mr. Tripathi.
One minute, please. Dhanshyam, Dhanshyam, yes. Let me ask that question. Now, because Rakesh Tripathi is on a phone line right now, it's going to be slightly difficult for him to understand if everybody talks at the same time. Mr. Tripathi, can you give us any information in how many of these cases in the last 1.5 years where police has been found complicit, where officers and policemen have been suspended, has further action been taken pending inquiry? In cases where Bajrang Dal, VHP or whatever other Sanghs are there in Uttar Pradesh who land up at courts and stop marriages, then start beating up those people and take them, or who land up in parks, start torturing people's head, start molesting women and then take them to the police station. In all of those cases where police people have been suspended, can you tell me in any case what was the follow-up action? तनवी में एक निवेदन के साथ 2 मिनट का समय मुझे दीजिएगा जी. आज उत्तर प्रदेश की 18 महीने की सरकार ने सरकारी कर्मचारियों पर जिससे पुलिसकर्मी समाहित हैं, हमने जितनी प्रभावी कार्रवाइयां की हैं, इतना पिछले 10 वर्षों के कार्यकाल में मुख्यमंत्री मायावती जी रही हो या अखिलेश यादव जी रहे हो, अब तक कोई सरकारी कर्मचारियों पर कार्रवाइयां नहीं हुई है. जितनी प्रभावी कार्रवाइयां हमने की है, जिसमें निलंबन करने से लेकर के निष्कासन की प्रक्रिया तक है, प्रशासन की प्रक्रिया तक है, और गिरफ्तार करके हमने जेल भी भेजने का काम किया है. डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट जैसे बड़े जिम्मेदार अधिकारी तक को हमने निलंबित करने का काम किया है. और एक बात और मैं आपके साथ साझा करूं कि आज उत्तर प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी के तमाम कार्यकर्ताओं के विरुद्ध भी उत्तर प्रदेश की पुलिस ने बहुत प्रभावी कार्रवाई की है. बता आप मुझे ये मुझे आप जेनेरिक रिपोर्ट भी किया है. आप जेनरिक स्टेटमेंट मत दीजिए. अगर आप क्राइम के बारे में बात कर रहे हैं, वो डिबेट हम अलग करेंगे और उस पर हमने बहुत चर्चा की भी है. आज मैं आपसे इन स्पेसिफिक केसेस की बात कर रही हूँ. ये जो एंटी रोमियो स्क्वाड, लव जिहाद, जो लड़के लड़कियों को पकड़ पकड़ के मारा पीटा जाता है, कोर्ट रूम में जो शादी करने गए हैं, लीगली शादी करने गए, उनको उठा उठा के वहाँ से निकाल के फेंका जाता है, मारपीट होती है, पुलिस की इन्वॉल्वमेंट दिखती है उन सब वीडियोज़ में, उनमें से आप मुझे बताइए किस में बियॉन्ड सस्पेंशन कोई कार्रवाई हुई है. आप स्पेसिफिक मामले की बात करेंगे तो मैं स्पेसिफिक मामले पर जवाब आपको दूंगा. अध्ययन के बाद मैं जानकारी लेकर के कि किस मामले में आप कह रही हैं जिसमें हमने कार्रवाई की है. मैं इतनी बात कह रहा हूं कि आज जो वर्तमान मामला जिसको आप डिस्कस कर रही हैं, इस मामले में हमने निलंबित किया है, विभागीय जांच बैठाई है, होमगार्ड की बर्खास्त की कार्रवाई हमने प्रारंभ की है. इस पूरे मामले को हम लॉजिकल एंड तक लेकर के जाएंगे, किसको बख्शने वाले नहीं है. मैं आपको स्पेसिफिक मामले दे सकती हूँ, पर मैं स्पेसिफिक मामले पे इसलिए नहीं जाना चाहती थी राकेश त्रिपाठी जी, क्योंकि वो आपके लिए इस समय बहुत डिफिकल्ट होएगा. सारे फैक्ट्स आपके पास नहीं हो सकते. मैं एक किस्सा बस पढ़ के सुना देती हूँ. ऑफिसर्स ऑफ उत्तर प्रदेश एंटी रोमियो स्क्वाड हेल्ड अ मैन फॉर एलिजिबली मोलेस्टिंग अ वुमन एंड टॉन्शर्ड हिज हेड. This is reported by First Post in 1st April 2017. The anti-Romeo squad shaved his head in the presence of policemen who had caught him with a female friend in a public park in Shahjahanpur. The incident occurred and the video went viral, following which senior police officials, 3 constables who were present at the site were suspended soon after. Prima facie, it appeared that they were present there and failed to stop those who were doing this kind of gundagiri. Now, I could just read out several more cases, but the fact of the matter is beyond suspension, nothing has ever happened in any of the cases. Saira Shah Aleem, thank you for patiently waiting by. We had a bit of a tech problem with your unit as well, but if you could hear us now, what is your response? You've been hearing everybody on this debate. Go ahead, please. See, whatever has transpired till now is horrifying for somebody to witness such violence. My family is from Meerut originally, and I shudder to think what the situation is like right now under Yogi Adityanath government, that you don't have your law and order in place. How can police be mute spectators when goons from the right-wing parties are thrashing this boy and this girl? And it's evident that the girl was not forcefully, asked to come to anybody's residence. And today's democracy, today if you make it a crime to visit people's houses, what kind of a world are we living in? What is wrong with the police? They were standing absolute with complete apathy and watching how these goons came and thrashed this boy. This poor girl was abused, and there was slurs passed at her about her character. There were these tirades about love jihad and what is going wrong in Uttar Pradesh. It's horrifying, it's scary to even visit Meerut or UP under these circumstances. Please get a grip, UP police. Otherwise, the situation is going to get bad from worse. And I think you all are doing the absolutely right thing by highlighting this issue.
Otherwise, it would have been just another case that would have been brushed under the carpet. Mm. It is appalling. All I was saying is horrifying, it's scary, it's appalling. And we really need to wrap the knuckles on these erring police officers, these cops who were part of this whole brigade where they were scaring this youth and slurs were passed at the boy and the girl. This is no way to behave in a civil society. It's absolutely unpardonable, whatever has transpired. Yeah, I just want to bring to the attention of our viewers this other aspect, in addition to what Saira was saying right now. When right-wing fringe groups, viewers, like Bajrang Dal or VHP or any of the other really irrelevant Sangs go out there and do this kind of gundagardi, when they hit out and go after couples, even friends, in the name of love jihad, we ask, we usually ask this question, and we've done a lot of these stories, who will stop them? Well, here is the answer, ladies and gentlemen. No one will stop them because the police is complicit. In Uttar Pradesh, the police is hand in gloves with these groups. They work like a team together. First, the group goes out there. They attack the couple, threaten them, assault them, bring about a fear in their minds. And then they call the police. And then under this or that allegation, a case is filed and the couple is taken away, not those who resorted to violence. The leaders have often tried to give credibility to these silly theories like love jihad. And together they all want to just mainstream it. Again and again they will say it. Only to mainstream it. Only to make people believe this actually happens and it exists. Because how dare any Hindu rise above religious divisions and become friends with a Muslim? How dare any upper caste youngster rise above the caste barriers and become friends with a scheduled caste? How will that help any leader win any election in this country? How will that help us, the people, from being distracted from the real issues, which is the idea here? Keep them distracted from education, from health, from lack of jobs. In all of these sectors and many more, by the way, Uttar Pradesh doesn't even come close to topping the charts. So it's convenient for the establishment to let this happen. Let people talk about Hindu-Muslim and Ghar Vapsi and Love Jihad. Why else are those goons not arrested? I will play out another comment from you, for you. And this is from an incident that took place last year, September 2017. Similar incident, except that the police was not involved. Somebody else was. Take a look. तेरा गोद के लाई होगी शकुंतला भारती शकुंतला भारती को ना बुलाएं नहीं जब मारेगी ना तेरे में जब मारेगी ना कस कस के तो सब मालूम पड़ जाएगी तुझे जैसा हम नहीं है इतनी बड़ी तू ज्यादा बड़ी हो गई तेरे को इतनी समझ नहीं है कि कौन हिंदू है कौन मुसलमान है प्यार से समझा दे समझ में ही नहीं आ रही कोई बात. Mr. Tripathi, if you're there and if you remember, there was this incident that happened in Aligarh with some Hindu Jagran Manch people and BJP workers. Do you remember that incident? Can you tell me what action was taken against these people who very nicely sat down and that lady kept slapping this young girl for being friends with a Muslim man? मैंने पहले ही कहा कि किसी भी इंसिडेंट का के बारे में अगर आप कहेंगे तो मुझे समय देंगे, मैं उसके बारे में पूरी जानकारी करके आपको दूंगा कि इस मामले में क्या कार्रवाई हुई थी और अभी तक क्या कार्रवाई प्रचलित है. मैं इतनी बात कह रहा हूँ, मैं पहले ही मैंने कहा कि कोई भी व्यक्ति खाकी पहने हो या खादी पहने हो, इंडियन पेनल कोड की धाराएं उस पर बराबर लगेंगी. आपराधिक घटना में कोई भी वांछित होगा तो उसके खिलाफ उसी एक्शन उसी तरह एक्शन होगा जैसा किसी कॉमन मैन के साथ होता है, जैसा किसी अभियुक्त के साथ होता है, आरोपी के साथ होता है. मैं आपको लिख के दे सकती हूँ कि ये जो संगीता वार्ष्णेय जी हैं, जो बीजेपी की मानी जाती थी, उनके अगेंस्ट कोई कार्रवाई नहीं हुई होगी, कोई पुलिस कार्रवाई नहीं हुई होगी. क्योंकि प्रॉब्लम ये है कि सब जो है संगीता वार्ष्णेय जी, संगीता वार्ष्णेय जी जैसे बहुत सारे लोग हैं आपकी पार्टी में जो मानते हैं कि ये गलत है, हिंदू लड़कियों को बचाना चाहिए. मैं फिर कह रहा हूँ कि 323 504 506 किसी को थप्पड़ मारना, जान माल की धमकी देना, किसी के साथ गाली गलौज करना, इन सेक्शन में जो कार्रवाई किसी अभियुक्त के साथ आरोपी के साथ होती है वही अभी इनके साथ की कार्रवाई हुई होगी. निश्चित तौर पर मैं इस बात को जिम्मेदारी से कह रहा हूँ. और फिर मैं कह रहा हूँ कि जानबूझ करके ऐसे मामले में ये कहना कि आज उत्तर प्रदेश की योगी आदित्यनाथ की सरकार इन्वॉल्व है, ऐसे लोगों को संरक्षण दे रही है, ये पूरी तरह से गलत है. हमने पहले ही इस घटना को दुर्भाग्यपूर्ण कहा है. हमने इस मसले पर पूरी प्रभावी कार्रवाई की है, पुलिसकर्मियों को निलंबित किया है और ऐसे पुलिसकर्मी ऐसे चार्ज पर ना आ जाए ताकि वो पब्लिक के साथ इस तरह का हैरेसमेंट करें, हम इस बात की भी मुकम्मल व्यवस्था करेंगे.
विभागीय जांच करके और इनकी अगर आचरण इनका ऐसा ही पहले भी दिखाई पड़ेगा तो निश्चित तौर पर बर्खास्त नहीं करेंगे। ऐसी सोच को हम कहीं भी किसी भी तरह से आगे बढ़ने की छूट नहीं दे सकते हैं। कैन यू गिव मी अ टाइमलाइन मिस्टर त्रिपाठी, कैन यू गिव मी अ टाइमलाइन फॉर व्हेन यू विल सैक दीस पीपल एंड बुक देम फॉर ब्रेकिंग द लॉ? बिल्कुल, देखिए मैंने पहले कहा कि एक दिन, दो दिन, तीन दिन, चार दिन, आप एक हफ्ता बता दीजिए, समय बता दीजिए। मैं निवेदन कर रहा हूँ कि टाइमलाइन स्टूडियो में ऐसे तय नहीं की जाती है, पुलिस के काम करने का अपना तरीका है। हाँ, नहीं, लेकिन योगी जी इज सच अ स्ट्रिक्ट चीफ मिनिस्टर, इज अ सच अ स्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेटर, ही कैन क्रैक द विप एंड ही कैन आस्क द पुलिस टू डिलीवर रिजल्ट्स, टू फास्ट ट्रैक दिस इन्वेस्टिगेशन एंड टू टेक एक्शन। इट्स एज सिंपल एज दैट। द चीफ मिनिस्टर जस्ट हैज टू आस्क व्हाट इज द अपडेट इन दिस केस एंड एन अपडेट विल बी गिवन टू हिम। सो घनश्याम तिवारी वॉन्टेड टू से समथिंग एंड देन आई विल गो अक्रॉस टू आवर अदर पैनलिस्ट। यस घनश्याम, Tanvi, I respect your straightforward questions to which there is not a single answer. डेढ़ साल में सैकड़ों ऐसी घटनाएं हुई हैं, लेकिन राकेश त्रिपाठी या पूरी भारतीय जनता पार्टी के पास एक ऐसा आंसर नहीं होगा जहां उन्होंने कोई कार्रवाई की होगी। उल्टे इन लोगों को महिमा मंडित किया होगा, फूलमाला पहनाई होगी। हापुड़ के केस में पुलिस को माफी मांगनी पड़ी थी, जब वीडियो सामने आता है। इनकी सच्चाई इनके घमंड के चलते सामने आती है, क्योंकि ये लोग वीडियो लीक करते हैं ताकि इनकी और महिमा मंडित हो और उसमें इनको जवाब देना पड़ता है। दूसरी बात कि मुझे इस सरकार से कोई उम्मीद नहीं है, देयर रिस्पॉन्स इज पैथेटिक। लेकिन द गर्ल हैज मेड वन अपील, she said that she holds no grudges but she wants to continue her education and she requested the government to ensure that she has full security so that she is not harassed anymore and this is the responsibility of this government. beti bachao beti padhao ke nare ko inhone beti bachao bachao ka nara bana diya hai, lekin I respect Mr. Tripathi that enough to request to him that please provide protection to this girl and ensure that no one is harassed. you have not arrested a single goon who went to that room and started beating those two kids who were sitting and studying. you have not arrested a single person who told this girl to falsely implicate the boy who would have also been a medical student in a rape charge. this is bigger than crime. this is crime against humanity and integrity, basic integrity of human being, that you're implicating two innocents on your propaganda. finally it is time right. that Yogi Adityanath, now I just want to read out a few examples. he spread the poison of love jihad as BJP's star pracharak and he must answer. Yes, and everybody is now trying to impress whoever it is who believes and endorses the theory of love jihad. On 25th March 2017, Hindustan Times reported three Uttar Pradesh policemen were suspended after they detained a young couple at a Ghaziabad park as part of an ongoing anti-Romeo drive, described as a crackdown on the people harassing women. But that wasn't the case. The couple were taken to a police station with no women police personnel were present, which is mandatory, by the way, that they should be. There was one present in this case, didn't help at all. The PCR van had no women personnel deployed. But a video was shot, it went viral, and it showed what the police was doing. They were suspended, nothing really happened after that. On 15 December 2017, police in Badaura village is accused of marrying off a couple that was brought to the station by locals, accusing them of obscenity in a local park. Police ye bhi karwati hai wahan pe, shaadi kara deti hai logon ki, kyunki unko lagta hai ki are ye kya hai, moral policing bhi ho rahi hai. A young interfaith couple was attacked by members of Bajrang Dal outside the ADM's office in Bijnor, Uttar Pradesh. The victim, Monica, alleged she was taken into a room by Bajrang Dal members and she was thrashed in the presence of two police women. I have 10 more cases at least here of just the last 1 year. Mr. Pant, now this is only happening again and again and again because those groups think they can get away with it and the police thinks there is no other choice but to just go along with it. You see, this is happening because there is a design behind it. You know, after Gujarat, UP is being made a laboratory of the Hindutva. So whenever you know you see these examples are because the way you see the way police constables they have behaved with the girl and that girl is a medical student an educated girl and how they are behaving like they are the part of the fringe organizations you know I mean they are behaving in the same way. So this is to this extent we have politicized, we have idealized, you know, communalized the police force in Uttar Pradesh. So that's why I'm saying it is part of their design to make Uttar Pradesh a laboratory of the Hindutva. Because and they want to show
to the minorities communities that you are second grade citizen in this country, because in their concept of in their design of Hindu Rashtra, other than Hindu, all other communities are second grade citizens in this country. Well, so this is what these are not one or two incidents. What do you do? Whenever election is around, you remember the election is coming after 6, 7, 8 months. The Lok Sabha election is around. Then states election are around. So now they are just creating this narrative of love jihad, of this anti-Muslim. So no, what do you do then? The Hindu when the police, who's supposed to protect you, who's supposed to stop these goons, who's supposed to not allow this kind of atrocities to take place, actually gets involved in it. Mr. Gautam, would you disagree with what I'm saying here? That case after case that we've seen in the last 1.5 year, there has been presence of policemen. And these goons have come and they have acted in a certain way. They have not been arrested, but the couple in case has been arrested or taken away and thrashed, and the police has not done anything. Now, it just looks like an organized thing with police involved. देखिए, जो criminals हैं, जिन्होंने कोई भी crime किया, चाहे उन्होंने वो बजरंग दल हो या कोई और भी लोग हों, जो लोग कानून हाथ में ले रहे हैं, उनके खिलाफ तो action होना चाहिए. और जहाँ तक पुलिस कर्मियों के सस्पेंशन का या उनके टर्मिनेशन की बात है, ये बहुत बड़ा एक्शन है और ये एक्शन ज़रूर होना चाहिए. इसके बजाय अगर क्रिमिनल एक्ट भी उनका कुछ इस तरह पाया जाता है इन्वेस्टिगेशन में, तो उसमें भी कार्रवाई होगी. मैं दो बात कहना चाहता हूँ. नंबर एक तो बार बार आ रहा है रोमियो एंटी रोमियो स्क्वाड का. जब तक एंटी रोमियो स्क्वाड नहीं था, तब तक तमाम जगह पूरे गाँव और शहरों में कॉलेज में बहुत सी लड़कियाँ इतनी परेशान थी कि सुसाइड कर लेती थी या वो कॉलेज जाना बंद कर देती थी. लेकिन जब से एंटी रोमियो स्क्वाड बना, तब से इस चीज़ में कमी आई और लड़कियों में बहुत ज़बरदस्त उत्साह रहा, उनकी हिम्मत बढ़ी और उन्होंने स्कूल जाना शुरू किया. ये सही बात है कि एंटी रोमियो स्क्वाड से भी कुछ जगह गलतियाँ हुई हैं, वहाँ पुलिस ऑफिसर्स ने कार्रवाई की. नहीं, मिस्टर गौतम, बहुत सारी गलतियाँ हुई हैं. मेरे पास पेज के पेज है इंफॉर्मेशन के, जहाँ पे सिर्फ गलतियाँ ही निकल के आ रही हैं. ना आप कह रहे हैं कि लड़कियों को अब कोई डर नहीं, वो कॉलेज जाती हैं, पर वो गलतियाँ देखिए, पर वो एक धर्म की अगर है तो वो दूसरी धर्म के लड़के से बात नहीं कर सकती है. मैं आपको बताऊँ, आज उस लड़के ने क्या बोला हमें, जिसकी कल पिटाई हुई. He says that now the government should set up schools and colleges based on religion. Let Muslims go to one type of school, let Hindus go to another school, let Christians go to another school, because you don't even want us to talk to each other. This is what we are doing to the younger generations. This is a student who is telling us, and he is not talking about politics. वो politics की बात नहीं कर रहा है, उसकी पिटाई हुई है कल. वो सिर्फ फिर भी इतना बोल रहा है कि ठीक है, आपको धर्म के लोगों को अलग अलग करना है, आप अलग अलग स्कूल बना दीजिए, खत्म हो गई बात. टेंशन ही नहीं रहेगा कि किस हिंदू लड़की को कोई भी लेके जा रहा है और अब उसका कन्वर्जन हो रहा है या क्या हो रहा है और किससे शादी करवाई जी रही है. I just want everybody to listen to that small excerpt of that comment that boy has made. A young boy. Look how we are damaging the youngsters in our country. मैं माननीय श्री योगी आदित्यनाथ सर से यही कहना चाहता हूँ कि सर, मेरा तो कोर्स ही ऐसा है, इसमें लड़कियाँ हैं, मेरी दोस्त हैं. सर, हमारे कॉलेज अलग कर दीजिए. सर, आपसे यही रिक्वेस्ट है, लड़कियाँ अलग पढ़ेंगी, लड़के अलग पढ़ेंगे. और सर, हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई सबके कॉलेज अलग कर दीजिए, अपने अपने कॉलेज में जाएंगे, ना दोस्त बनेंगे सर, ना ऐसे पिटेंगे. राजेश्वर कुमार, व्हाट वुड यू लाइक टू से टू दिस यंग मैन राइट नाउ, द वन हु गॉट बीटन अप यस्टरडे? जी जी पल्लवी जी, मैडम, कुछ घटनाओं को लेके बहुत देर से सुन रहा था आप लोगों को. इस तरह डिसीजन नहीं लिए जा सकते. जिस तरीके से सिलेक्टिव घटनाओं के आधार पे ये डिबेट चल रहा है, मुझे लग रहा है कि ऐसा नहीं है. पहले से भी अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय है, बनारस हिंदू विश्वविद्यालय है, धर्म के आधार पर ही बना था. लेकिन उसमें पढ़ने वाले दोनों ही धर्मों के लोग हैं और धर्मों के लोग भी पढ़ते हैं. और ये जो घटना घटी है, अगर इस तरह से इसका राजनीतिकरण किया जाए, तो ये किसी मेडिकल कॉलेज में ये घटना नहीं घटी है.
आपको पता होना चाहिए कि ये घटना जो है कॉलेज के कैंपस से बाहर घटी है, कहीं भी हो, पार्क में भी हो, धर्म है उतने धर्म नहीं, वो कहीं भी जाए, वो पार्क में जाए, वो पार्क में जाए, वो अपने एक दूसरे के घर में हो या वो कॉलेज में हो, उससे क्या फर्क पड़ता है? जी जी नहीं नहीं, तो इसके नहीं, ये कहना गलत है कि आप धर्मों के नाम पर संस्थाएं बना दीजिए। कौन बनाएगा? जो लोग गुंडागर्दी करते हैं क्या उनसे उम्मीद करें संस्थाएं बनाने के लिए? तो उनको तो जेल में तो डाल नहीं रहे, उनका कुछ काम ही यूज़ ही कर लीजिए। इजाजत देता है आपको इस तरीके से करने का? अच्छा, लेकिन बात करनी अलाउड नहीं है? नहीं नहीं, कानून आप जब मिलने नहीं दे रहे हैं, आप मिलने नहीं दे रहे हैं जब, नहीं नहीं बात करनी अलाउ है। अच्छा, कहाँ पे करेंगे? कॉलेज के अंदर बस, बाहर नहीं कर सकते? एक मिनट, कहाँ कर रहे हैं? बात करते हैं तो आप उनको पकड़ लेते हो? नहीं नहीं, कॉलेज के अंदर और बाहर भी तो पकड़ने हो, उन पे हिंसा करते हो? कॉलेज के अंदर और बाहर आप कहीं भी दो बालिग हैं आपस जी, नहीं नहीं हिंसा कौन कर रहे हैं? हिंसा जो कर रहे हैं उनके खिलाफ कार्रवाई हो रही है। अच्छा, आप मुझे ये बताइए, राजेश्वर कुमार हिंदुत्व की बात, लव जिहाद की बात, तो लव जिहाद किसी खास संगठन ने नहीं दिया? जी जी जी, मुझे ये बताइए, आपको इसमें एक प्लान ऑर्गेनाइज सिस्टम दिखता है? डू यू एग्री विद मी? जिहाद अरबी भाषा का शब्द है, मैंने नहीं बनाया, जिन्होंने बनाया है ये शब्द उनसे जाके पूछिए। राजेश्वर कुमार जी, क्या आपको इसमें एक ऑर्गेनाइज प्लान दिखता है कि पहले कुछ गुंडे जाते हैं, मारपीट होती है, पीछे पीछे पुलिस आती है, साइड में खड़ी रहती है, वीडियो बनाया जाता है, गाली गलौज होती है, धर्म के नाम पे ही होती है, फिर वो जो लड़का लड़की है पुलिस उनको लेके चली जाती है, जिन्होंने गुंडागर्दी की होती है उनको अरेस्ट नहीं किया जाता, फिर वो कैमरा पे आके बाइट जरूर देते हैं, लेकिन चाहे वो VHP हो या बजरंग दल हो या हिंदू युवा वाहिनी हो या कोई कोई और सेना हो, वो आके कैमरा को बाइट देते हैं, लड़की लड़कियों को ले जाके पीट दिया जाता है, ये ऑर्गेनाइज लग रहा है कि नहीं? ये नहीं, ऑर्गेनाइज लग रहा है या नहीं लग रहा है, तो कानून काम कर रहा है, लेकिन मेरा ये कहना है भारतीय संविधान की, ये तो कानून और बच्चों को डिजाइन आप कैसे कर सकते हैं? सिलेक्टिव घटनाओं के आधार पर डिजाइन करके कैसे कर सकते हैं? क्या हिंदुत्व का दर्शन ये सिखाता है? हिंदुत्व का दर्शन ये सिखाता है क्या? कभी नहीं सिखाता है। अभी कुछ दिन पहले दिल्ली में सिखाता नहीं, लेकिन ऐसा सिखा रहे हैं, कहा कि कोई हिंदुत्व की कोई भी फिलोसफी नहीं, हम नहीं सिखा रहे हैं ना, हम नहीं सिखा रहे हैं ना, इसकी जांच होनी चाहिए ना, कौन सिखा रहे हैं, इसका बेनिफिट कौन ले रहे हैं, इसकी जांच होनी चाहिए ना। रनिंग आउट ऑफ टाइम, और सिलेक्टिव घटनाओं के आधार पर नहीं आप कर सकते, सिलेक्टिव बिल्कुल नहीं है ये, सिलेक्टिव बिल्कुल नहीं है ये, बहुत घटनाएं हो चुकी है, हर आए दिन घटना होती है। हम एक मीडिया ऑर्गेनाइजेशन में काम करते हैं राजेश्वर कुमार जी, हर रोज उत्तर प्रदेश के कोने कोने से और बाकी स्टेट्स के कोने कोने से हमारे पास खबर आती है। द फैक्ट ऑफ द मैटर इज दिस is an organized system. It's planned. These policemen didn't go haywire from the plan. They were part of the plan. Anybody who needs to survive in this system right now, wants to be rewarded, wants to be recognized, is doing this. Or maybe they just believe in it. Maybe they genuinely believe in many parts of Uttar Pradesh and Bihar and Odisha and Karnataka and many parts, they genuinely believe that there is an organized strategy of Muslim men who are going after Hindu women for nothing else but superiority of their religion. And that it is up to these people to stop that. Because if this is not organized, I don't understand how month after month, week after week, similar instances are happening. We'll keep a close track this time. And Rakesh Tripathi has promised us action. So we are going to ask the BJP again and again. I told you at the beginning of the show, I am not going to mince my words. I am not going to shy away from asking questions to the BJP government. And I will ask them what action was taken against those cops who slapped a girl repeatedly and told her, how dare she, being a Hindu, become friends with a Muslim man. Thank you so much for joining us tonight.